Hello students of grade 4, I hope you are all fit and fine. Today we will start chapter number 6, Digestion and Role of Microbes. So, first we have, choose the correct flow chart that explains the journey of food in our body. So, हमें उस flow chart को select करना है जो हमारे food की journey को हमारी body में represent करेगा. So, first is mouth. Food pipe, liver, small intestine, stomach, large intestine and anus. Here is mouth, food pipe, stomach, small intestine, large intestine and anus. So which one is correct? This one is correct. क्योंकि हमारा food liver में नहीं जाता, जहाँ पे जो liver था ये extra था, ये flow chart का हिस्सा नहीं होना चाहिए. So we will tick on this flow chart. Next is write two actions, action points on how one can take care of his or her teeth. ये जो आज आपको assignment मिला है उसमें आप नोट कर लेना. कौन से पॉइंट है? Brush your teeth twice a day. Eat a well balanced diet. ये दो पॉइंट्स हैं जिससे आप अपने दांतों को हेल्दी रख सकते हो. अपने दांतों को ट्वाइस अ डे ब्रश करो और वेल बैलेंस्ड डाइट को खाओ. Teeth. Pakhi is 7 years old. She was eating her favorite fruit, guava. Suddenly, her front tooth fell. She was worried that her friends will laugh at her. She requested her mother not to send her to school. So, kya hua? Pakhi 7 years old hai. Wo apna favorite fruit guava kha rahi thi, aur tabhi uska front ka daan toot gaya. So, wo sochne lagi ki uske jo dost hain, wo uspe hasenge ki uska daan toota hua hai. सो उसने अपनी मम्मा को रिक्वेस्ट किया कि वो स्कूल उसे ना भेजे. हर मदर एक्सप्लेन डैट शी नीड नॉट वरी. उसके मॉम ने उसे क्या एक्सप्लेन किया कि उसे वरी नहीं करनी चाहिए. इट वॉज हर मिल्क टूथ डैट हैड फॉलन ऑफ एंड नाउ इट विल सून बी रिप्लेस्ड विद अ परमानेंट टूथ. सो जो उसका दांत टूटा था वो मिल्क टूथ था और जो दांत टूटा है उसकी जगह पे एक नया दांत आ जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा वो दांत एक परमानेंट टूथ के साथ. सो उसे चिंता नहीं करनी चाहिए. लेट अस लर्न अबाउट टू डिफरेंट सेट्स ऑफ टीथ, टाइप्स ऑफ टीथ, द स्ट्रक्चर ऑफ अ टूथ. सो हम ये एक्सप्लेन करेंगे कि जो टीथ हैं वो कितनी तरह के होते हैं और उनका स्ट्रक्चर कैसा होता है. फर्स्ट वी हैव इज सेट ऑफ टीथ. Have you ever tried to count teeth in your mouth? क्या आपने कभी भी अपने दांत गिनने की कोशिश की है? Children of your age have about 20 teeth. So जिस एज में आप हो children के 20 teeth होते हैं. And how many teeth do your parents have? और आपके parents के दांत कितने हैं? Adults have about 32 teeth. So adults में 32 teeth होते हैं. You must have seen toddlers who don't have teeth in their mouth at all. So जो इंसान जिसके दांतों में जिसके मुंह में दांत नहीं होते उसे हम टॉडलर्स कहते हैं. टीथ अनलाइक ब्रेन एंड हार्ट आर नॉट प्रेजेंट इन द बॉडी ऑफ द बेबी द डे ही और शी इज़ बॉर्न. सो टीथ जब भी हम बॉर्न होते हैं तब हमारे मुंह में नहीं होते. Actually, a child is born toothless. So, जो भी नया बच्चा जन्म लेता है वो toothless होता है. Usually, after 6 months, babies start to develop teeth. So, 6 month के बाद babies में teeth बनने शुरू हो जाते हैं. Gradually, within year or two, babies develop their first set of teeth. So, 1 or 2 years के बाद babies में first set of teeth appear हो जाता है. This set of 20 teeth is known as milk teeth. तो ये जो 20 टीथ आपके पास भी हैं इनको हम मिल्क टीथ कहते हैं. ग्रेजुअली एज द चाइल्ड गेट्स ओल्डर दीज मिल्क टीथ स्टार्ट फॉलिंग ऑफ वन बाय वन एंड आर रिप्लेस्ड बाय अ सेकंड सेट ऑफ टीथ. सो जैसे जैसे आप बड़े होते हो आपके मिल्क टीथ फॉल करने लग जाते हैं, गिरने लग जाते हैं और रिप्लेस हो जाते हैं परमानेंट टीथ के साथ और उसे कहते हैं सेकेंड सेट ऑफ टीथ. दिस सेकेंड सेट ऑफ टीथ इज नोन एज परमानेंट टीथ. There are 32 teeth in this set. So second set में 32 teeth होते हैं. Most kids lose all their milk teeth by the age of 12 to 13 years. So milk teeth 12 से 13 साल की उम्र के बच्चों के गिरने शुरू हो जाते हैं. Hence milk teeth are also called the temporary teeth. So इसलिए इनको temporary teeth भी कहते हैं क्योंकि ये थोड़े टाइम के लिए ही हमारे मुँह में रहते हैं. Four teeth at the back of the mouth called wisdom teeth develop
बिटवीन द एज ऑफ 17 to 25 ईयर्स. सो जो विजडम टीथ होता है वो 17 to 25 की एज तक अपीयर होते हैं. टाइप्स ऑफ टीथ. आर ऑल योर टीथ ऑफ द सेम टाइप. क्या आपके सारे दांत एक ही तरह के होते हैं. टच एंड फील द डिफरेंस अमंगस्ट योर टीथ. सो आप टच करके देख सकते हो कि डिफरेंस क्या है आपके टीथ में. देयर आर फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ ईच विद देयर ओन फंक्शन. सो चार तरह के टीथ होते हैं और उनके चारों के जो फंक्शन हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं. सो द फर्स्ट टाइप ऑफ टीथ आर इंसिजर्स. देयर दीज आर द फ्रंट टीथ. दे आर 8 इन नंबर, 4 इन अपर जॉ एंड 4 इन लोअर जॉ. सो ये टोटली 8 होते हैं नंबर्स में और 4 ऊपर होते हैं और 4 नीचे होते हैं. दे हैव अ फ्लैट सरफेस एंड शार्प हॉरिजॉन्टल एज. इनका जो सरफेस है ये फ्लैट होता है और जो एज है वो शार्प होता है. इंसाइजर्स आर चाइजल शेप्ड. और इनका जो शेप है ऐसा वाला, इसको हम चाइजल शेप्ड कहते हैं. दे हेल्प इन कटिंग एंड बाइटिंग द टीथ. ये फूड को कट और बाइट करने में हेल्प करते हैं. फिर आ जाते हैं कैनाइंस. दीज आर पॉइंटेड टीथ बिसाइड द इंसाइजर्स. जो इंसाइजर्स के पीछे होते हैं वो वाले टीथ को हम कैनाइंस कहते हैं. दे आर 4 इन नंबर, 2 इन अपर जॉ एंड 2 इन लोअर जॉ. अब वो 8 थे, ये 4 होते हैं. 2 होते हैं जॉ के अपर साइड और 2 होते हैं जॉ की लोअर साइड. कैनाइंस आर शार्प टीथ एंड हेल्प इन टीयरिंग द फूड. ये फूड को टीयर करने में हेल्प करते हैं. प्रीमोलर्स. बिहाइंड द कैनाइन टीथ लाए द प्रीमोलर्स. अब कैनाइंस के पीछे क्या आ गए, प्रीमोलर्स. दे आर 8 इन नंबर. अब ये फिर से 8 नंबर के होते हैं, 8 टीथ होते हैं प्रीमोलर्स. 4 इन अपर जॉ एंड 4 इन लोअर जॉ. दीज टीथ हैव अ फ्लैट अपर सरफेस. दे हेल्प क्रैक क्रश एंड च्यू द फूड. इनका जो सरफेस होता है ये भी फ्लैट होता है और ये फूड को क्रैक क्रश और च्यू करने में हेल्प करते हैं. मोलर्स. दे आर प्रेजेंट बिहाइंड द प्रीमोलर्स. अब प्रीमोलर्स के पीछे जो दांत होते हैं उनको हम मोलर्स कहते हैं. दे आर 12 इन नंबर. अब ये 12 होते हैं, 6 इन अपर जॉ एंड 6 इन लोअर जॉ. दीज टीथ ऑल्सो हैव अ फ्लैट सर्फेस लाइक प्रीमोलर्स एंड हैव 2 or 4 रूट्स. अब इनका भी सर्फेस फ्लैट होता है ऊपर और इनकी जो रूट्स होती हैं जो 2 or 4 हो सकती हैं. दे हेल्प इन च्यूइंग एंड ग्राइंडिंग ऑफ फूड. ये फूड को च्यू करने में और ग्राइंड करने में हेल्प करते हैं. आउट ऑफ 12 द 4 मोलर्स विच ग्रो लेटर आर कॉल्ड विजडम टीथ. अब इन 12 में से जो 4 टीथ होते हैं वो बाद में ग्रो करते हैं और उन्हें हम विजडम टीथ कहते हैं. सो टाइप्स ऑफ टीथ में आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो, ये जो फ्रंट वाले टीथ हैं इनको हम इंसाइजर्स कहते हैं. इनके पीछे क्या है, कैनाइंस, और उनके पीछे हैं प्रीमोलर्स और लास्ट में हैं मोलर्स. और मोलर्स के में भी जो 4 टीथ बाद में ग्रो करेंगे उनको हम विजडम टीथ कहेंगे और वो बिल्कुल लास्ट में है. लेट्स टेक दिस क्वेश्चन. वाई डू फ्लैश ईटिंग एनिमल्स हैव बिग कैनाइंस. सो फ्लैश ईटिंग एनिमल्स के कैनाइंस बिग क्यों को होते हैं. सो कैनाइंस जो हैं वो हमें फूड को टीयर करने में हेल्प करते हैं. सो फ्लैश ईटिंग एनिमल्स हैव बिग कैनाइंस सो डैट दे कैन ईजली टीयर द फ्लैश ऑफ एनिमल्स दे ईट. सो फ्लैश ईटिंग एनिमल्स के अगर कैनाइंस बिग होते हैं तो वो जो भी एनिमल वो खाएंगे उसके फ्लैश को ईजिली टीयर कर सकेंगे. सो इसीलिए इनके कैनाइंस बिग होते हैं. लेट्स टेक अनदर क्वेश्चन. वाई डू डेंटिस्ट सुजेस्ट मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स फॉर हेल्दी टीथ. सो डेंटिस्ट मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स को हेल्दी टीथ के लिए क्यों सुजेस्ट करते हैं. सो आंसर इज मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स आर रिच इन कैल्शियम विच प्लेज इंपॉर्टेंट रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ हेल्दी टीथ. सो मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स में कैल्शियम होता है जो हमारे दांतों को हेल्दी बनाता है. सो इसलिए डेंटिस्ट मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स को खाने में रेकमेंड करते हैं. सो ये आपको आज के असाइनमेंट्स में मिल जाएंगे तो इनको अपनी फेयर नोटबुक पे नोट कर लेना. चेक पॉइंट. सर्कल द करेक्ट आंसर्स. सो हाउ मैनी टीथ डू अडल्ट्स हैव. सो अडल्ट्स में कितने टीथ होते हैं, 32 or 20. सो 20 तो आप जैसे बच्चों में होते हैं. सो अडल्ट्स में होते हैं 32 टीथ. दीज टीथ आर चाइजल शेप्ड, कैनाइंस और इंसाइजर्स. सो कौन से जो टीथ हैं वो चाइजल शेप्ड होते हैं. द आंसर इज इंसाइजर्स. इनका शेप चाइजल शेप्ड होता है. दिस पार्ट ऑफ अ टूथ इज प्रोटेक्टेड बाय डेंटाइन.
सो डेंटाइन की एक लेयर होती है हमारे टूथ पर, हमारे माउथ में, और वो कौन से पार्ट पे होती है? पल्प पे. ठीक है, दिस वी विल रीड इन द नेक्स्ट असाइनमेंट. सो अब के लिए आप बस इतना समझ लो कि ये पल्प के ऊपर प्रोटेक्टेड लेयर होती है डेंटाइन की. दिस कैन लीड टू टूथ डिके. सो कौन सी चीज़ से टूथ को डिके हो जाता है, मतलब कि दांत खराब होने शुरू हो जाते हैं? प्लेग से और डेंटिस्ट से? डेंटिस्ट तो हमारे दांतों को बचाते हैं. सो द आंसर इज प्लेग. प्लेग से हमारे दांत खराब होते हैं. विजडम टीथ आर डैश प्रीमोलर्स और मोलर्स? द आंसर इज मोलर्स, क्योंकि मोलर्स 12 होते हैं, जिनमें से 4 दांत जो होते हैं वो विजडम टीथ होते हैं और वो बाद में ग्रो करते हैं.